बियोल मैग्नेट का जब हम प्रयोग करते हैं तो बियोल मैग्नेट में दो प्रकार के पोल होते हैं, एक ये पीला और एक ये सफ़ेद। खर्राटे के अंदर हम पेपर टैप के ऊपर पीला जो पोल है वो टैप के बाहर से दिखता है और जो सफ़ेद है वो बाएं हाथ की जो तर्जनी है, इस तर्जनी के शिखर के ऊपर इसको लगाते हैं और 4 से 6 घंटे तक इसको लगा करके रखते हैं। ये बाएं हाथ की तर्जनी, ये इसका शिखर का भाग, इसके ऊपर ये सफ़ेद टैप को इस प्रकार से चिपकाते हैं और उसका जो पीला जो रंग है वो बाहर दिखता है। इस प्रकार खर्राटे के लिए मैग्नेट का प्रयोग किया जाता है। आप इस का भरपूर प्रयोग किए, मैंने सैकड़ों लोगों के ऊपर इसको प्रयोग किया गया है। इसको आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने परिवार के सदस्यों को और मित्रों को बताएं। धन्यवाद, नमस्कार।